आज का वीडियो होने वाला है अबाउट टायर्स एंड मोर, और मैं रिव्यू करने वाला हूँ रीज मोटो का टायर्स। ये हो जाएगा। ये सेंटर वाला स्टैंड है। दीज आर रीज मोटो के रेसर। ऑल राइट, गुड मॉर्निंग टू तंदूरीज। हम लोग हैं मुंबई पुणे हाईवे में एंड यस, सो आज का वीडियो होने वाला है अबाउट टायर्स एंड मोर, और मैं रिव्यू करने वाला हूँ रीज मोटो का टायर्स। मैंने लिया था रेस आर, शायद लिया था मैंने। या सो टायर्स एंड मोर के थ्रू मैंने कराया था। सो दे बेसिकली कम टू योर होम एंड डू द फिटमेंट। उसका मैं वीडियो डालने वाला हूँ थोड़ी देर में। या तो वीडियो देखो एंड देन उसके बाद वी गोना टॉक अबाउट दी परफॉर्मेंस। राइट, आज कर रहे हैं हम लोग टायर चेंज। टायर चेंज करने के लिए बाहर नहीं जा रहा हूँ। यहाँ पे टायर्स एंड मोर करके कंपनी है जो घर पे आके फिटमेंट करती है फॉर टायर्स, 4 व्हीलर, 2 व्हीलर एंड बैटरीज एंड ऑल का। तो यहीं पे आ चुके हैं यहाँ पे। बिल्डिंग के नीचे ही रुके गया था ये लेने के लिए। ये हो जाएगा। ये सेंटर वाला स्टैंड है, चलेगा। 1 मिनट लगा तो रुको। और ये लग गया ना, ये लग गया सबसे ही चीज़ है। ऐसा जग जरूरत ही नहीं। नहीं जाएगा। हाँ बेटर चलेगा ये? चलो बढ़िया, थैंक यू। राइट, ये 3 भाई लोग आए, ये लोग आज करेंगे रिप्लेस। द ट्रक tiresandmore.com। तो किसी को अगर टायर वगैरह चेंज करना है घर से ही तो ये लोग फटफट आके करके देते हैं। दे ऑल्सो हैव सेम डे डिलीवरी एंड फिटमेंट वगैरह भी सब कुछ करके देते हैं। सो इट्स प्रीटी गुड। इसमें बैलेंसिंग भी आता है, राइट? हाँ, तो बैलेंसिंग भी करके देंगे ये लोग वेट्स के साथ। लास्ट टाइम मैंने किया था मेरी 4 व्हीलर का, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था, तो इसलिए वापस हम लोग ट्राई करें। इस बार हम लगाने वाले हैं ये these are these मोटो के रेसर एंड अभी फ़िलहाल बाइक में लगा है डियाब्लो रोसो पेरिली का 3। सामने 180 है, सॉरी पीछे 180 है, सामने 110 है आई थिंक। एंड दिस आई एम गोना गो फॉर द स्टॉक साइज जो कि 140 बाई आई थिंक 70 है पीछे, एंड सामने 100 बाई 80 है, R70। So yeah, let's see.
उठाओ। नहीं जैसे हमारे पास खरीद लिया ना तो हम आ जाए। ये क्या टायर बेचते हो क्या नया? यस सर। वो खाली बेचते हैं, टायर पंचर वगैरह नहीं? नहीं, पंक्चर का नहीं कराते। ओ, तो जो भी आप नया टायर देते हैं ना उसका डोज का तो व्हील अलाइनमेंट कैसे होता है? व्हील अलाइनमेंट नहीं होता है, व्हील बैलेंसिंग होता है हमारे पास फोर व्हीलर का। ओके, आई अंडरस्टैंड। तो क्या एडवांटेज है लोकल टायर वालों से और आपका? हमारे प्राइजेस बेटर होते हैं और एज वी आर अ ब्रांड, so the tires and more ब्रिजस्टोन वगैरह कुछ भी देते हो एवरी का? every Capello, Bridgestone, तो टायर्स एंड मोर है क्या? यस सर। और ये कंपनी है ना, ये है सीएट एक्वायर्ड कंपनी। टायर लग गया है, फ्रंट का चालू है। ट्वेंटी-एट रखो आपको। Okay, so that was टायर्स एंड मोर का फिटमेंट। सो ये टायर्स लगाया था मैंने आई थिंक मार्च के स्टार्ट में, बिकॉज टायर्स न्यू टायर्स के साथ मैं गया था केरला एंड टायर्स ने बहुत सॉलिड परफॉर्मेंस किया। फनी थिंग, सो मोटे टायर से पतले टायर पे आने के बाद बाइक बहुत ज़्यादा निम्बल हो गई थी, तो मैं टर्न ले रहा था तो कुछ ज़्यादा ही टर्न हो रहा था, तो हैड टू गेट यूज्ड टू इट। बट या अदरवाइज बहुत सॉलिड है परफॉर्मेंस। अभी रेन में चला रहा हूँ तो मुझे ग्रिप मिल रहा है, कॉन्फिडेंस आ रहा है, ऐसा नहीं लग रहा है कि बाइक स्किड हो जाएगी या स्लिप हो जाएगी, तो काफ़ी अच्छा है या। ओके, सो अगर किसी को टायर से मोड ट्राई करना है तो फिर नीचे मैं लिंक दे दूँगा उन लोग का, वो देख लेना। एंड रीस मोटो का टायर्स आर परफॉर्मिंग गुड सो फार, सो या दैट वाज इट। एंड थैंक यू सो मच देखने के लिए। अगर यहाँ तक देखा है आप लोगों ने पूरा वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिए नीचे, एंड हम मिलेंगे नेक्स्ट टाइम में। चलो बाय।